हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल एमआर्स ऑटो में। फोर्स मोटर ने 29 अप्रैल को ऑफ रोडर एसयूवी गुरका का 5 डोर वर्जन रिवील कर दिया है। आज हम उस गाड़ी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं दोस्तों। 7 सीटर इस एसयूवी को अगले महीने लॉन्च कर दिया जाएगा। कंपनी ने कार की बुकिंग शुरू कर दी है। कस्टमर से ऑफिशियल डीलरशिप से 25,000 रुपये का टोकन अमाउंट देकर बुक कर सकते हैं दोस्तों। नई गुरका में 3 डोर वर्जन से 425 लंबा व्हील बेस भी मिलेगा। फोर्स गुरका 5 डोर की कीमत 16 लाख रुपये से शुरू हो सकती है, जबकि वर्तमान में 3 डोर गुरका की कीमत 5.10 लाख रुपये है। फोर्स मोटर गुरखा के साथ 3 साल प्लस 1.5 लाख किलोमीटर की वारंटी दे रही है, जिसमें 4 फ्री सर्विस और 1 साल की फ्री रोड साइड असिस्टेंट शामिल है। लॉन्च के बाद 5 डोर गुरखा का मुकाबला सेगमेंट में अपकमिंग थार 5 डोर और मारुति की जिम्मी से रहेगा दोस्तों। गुरखा 5 डोर की एक्सटीरियर डिज़ाइन की बात करें तो डिज़ाइन 3 डोर मॉडल की तरह ही बॉक्सी है, लेकिन इसमें 2 एक्स्ट्रा डोर और लंबा व्हील बेस मिलता है। कार के फ्रंट में कॉर्नरिंग और फॉलो मी होम फंक्शन के साथ एलईडी डीआरएल के साथ सर्कुलर एलईडी हेडलाइट दी गई है। दोनों हेडलाइट के बीच में 2 स्लेट ग्रिल दी गई है, जिस पर गुरखा की ब्रांडिंग है। ग्रिल के नीचे स्टाइलिश कलर ब्लैक कलर का बम्पर है, जिसके सेंटर में छोटा एयर डैम मिलता है और इसके दोनों तरफ राउंड फॉग लैंप दिए गए हैं दोस्तों। साइड प्रोफाइल में इसकी लेंथ को बढ़ाया गया है। इसमें स्क्वायर ऑफ व्हील और फैक्ट्री फिटेड सरनोकल रूफ रैक ऑप्शन और 18 इंच के नए डुअल टोन ऑयल व्हील दिए गए हैं। इसमें पीछे वाले फेंडर में 4x4 की बेंजिंग दिखने को मिलती है। कार के रियर में टेलगेट माउंट स्पेयर व्हील रूफ रैक तक जाने के लिए लेंडर एलईडी टेल लाइट गुरखा और फोर्स ब्रांडिंग देख सकते हैं। कार 4 कलर ऑप्शन के साथ आएगी। इसमें ग्रीन, रेड और ब्लैक कलर, वाइट ब्लैक कलर शामिल है। 5 डोर गुरखा की इंटीरियर अपडेट की बात करें तो फोर्स ने 5 डोर गुरखा में डैशबोर्ड पुराने मॉडल की तरह ही है, लेकिन इसमें 7 इंच यूनिट की जगह एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो कनेक्टिविटी के साथ 9 इंच का नया टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है। केबिन में नोटिस होने वाली बात यह है कि अपडेट एक्स्ट्रा सीटिंग रो और अपडेट अपहोल्स्ट्री का नज़र आता है दोस्तों। 5 डोर गुरखा में सेकंड रो में बेंच सीट और थर्ड रो में कैप्टन सीटें दी गई है दोस्तों। फीचर की बात करें तो इसमें डिजिटल ड्राइविंग डिस्प्ले, पावर्ड ORVM, टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टेबल स्टीयरिंग व्हील, रूफ माउंट रियर वेंट के साथ मैन्युअली एसी और ऑल पावर विंडो दिया गया है। पैसेंजर की सेफ्टी के लिए कार में डुअल फ्रंट एयरबैग, 3 पॉइंट सीट बेल्ट, ट्रैक्शन कंट्रोल, हिल होल्ड असिस्टेंट और एक रियर कैमरा के साथ टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम TPMS मिलता है, जो टेलगेट पर लगे स्पेयर टायर के प्रेशर को भी दिखाता है दोस्तों। अब हम इसके फोर्स 5 डोर गुरखा की फीचर्स की बात करें तो कोयल स्प्रिंग सस्पेंशन में देखने को मिलता है। फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसमें देखने को मिलता है। 18 इंच के टायर आपको इस गाड़ी में देखने को मिलेंगे। 9 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, डुअल एयरबैग्स, डैशबोर्ड एंड सेंटर कंसोल भी इसमें आपको देखने को मिलेगा। मोबाइल चार्जिंग पॉइंट आपको इसमें देखने को मिलेंगे। टायर पर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम विद फ्रंट वाइपर आपको इसमें देखने को मिलेंगे। पावर विंडो एंड सेंटर ऑटो ड्रीमिंग इंटीरियर लाइट आपको देखने को मिलेगी। फॉलो मी होम एंड लीड मी टू गुरका आपको इसमें देखने को मिलेगा, बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन जो कि ये है। कॉर्नरिंग लैंप आपको इसके देखने को मिलेंगे और स्पीड सेंसिंग डोर लॉक आपको इसमें देखने को मिलेगा। 4 व्हील ड्राइव ऑप्शन के साथ आएगी नई गुरखा। फोर्स गुरखा 5 डोर मॉडल में 3 डोर वर्जन में मिलने वाला 2.6 लीटर का 4 सिलेंडर डीजल इंजन दिया गया है। कंपनी ने इस इंजन को रिट्यून कर इसकी पावर 50% बढ़ाई है। अब यह 90 PS की जगह 140 PS की पावर और 250 Nm की जगह 320 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। कंपनी ने यह इंजन मर्सिडीज से लिया है। इसमें एक ऑटो स्टार्ट स्टॉप सिस्टम है, जो नई गुरखा के माइलेज को बढ़ाता है। यह इंजन गुरखा को महिंद्रा थार से ज़्यादा पावरफुल बनाता है, जिसमें 132 HP की पावर और 300 Nm का टॉर्क जनरेट करने वाला 2.2 लीटर का डीजल इंजन मिलता है। ट्रांसमिशन के लिए गुरखा 5 डोर में 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स के साथ 4 व्हील ड्राइव ट्रेन और
लो रेंज ट्रांसफ़र केस मिलना जारी रहेगा। इसके सेंटर कंसोल पर ड्राइवर की सीट के बगल में स्थित शिफ्ट ऑन द फ्लाई 4WD नॉब दिया गया है। वहीं थार में ऑटोमेटिक गियर बॉक्स भी मिलता है दोस्तों। तो ये थी हमारी 5 डोर गुरखा की बात। कैसी लगी दोस्तों आपको ये कार, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और ऐसी वीडियोज़ के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं आपको किस